मिट्टी ने काम होने सारे लीवर वाले ऑपरेटर होने कभी लकड़ी नहीं कौन कभी और ये कभी नहीं लाती ada ada ini buat apa ni ayo baca dah ada dikit nak kalau tadi kita apa nak oh tadi dah tadi डॉक्टर तो हो जाएगा भाई साहब पीछे डॉक्टर तो सही समझ रखे तो नहीं एक पे गाना 60 सही नहीं मारने का और बया ना जाए ओ मैं खोले थी सार दे ओदे मेरे घर पे है किराया बोल हम खोले सार दे सार दे साजी बना जुगाड़ कर ले मैं कट कट के ऐसा कोई मकैनो के लो जी तो में चल गई बात से हिली ठीक ना हिली है हिली है यार काम 60 ना ना फ्री फेर दी भाई बस ये होंदी फ्री वो इतनी फ्री भी नहीं होंदी यार ठीक दो कुछ रेस होनी ना कैसा नहीं ग्लास पानी यार काट लो ना आए सौ दो बाहर का चढ़िया ਇੱਥੇ ਰੱਖ सी नहीं खत्म हो गई चल काट ਡੀਜ਼ਲ ਪੰਪ ਲੈ ਆਓ ਇਹਨੇ ਦੋ ਸਹੀ ਕਰਕੇ ਡੀਜ਼ਲ ਪੰਪ ਲੈ ਆਓ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਰਵਿਸ ਕਰਕੇ ਸਰਵ ए चौधरी अरशद आई नहीं ए अरशद बाहर शादी है ओए मेरे लिए कभी कोई चीज चला लेता कभी कोई चीज चला लेता यार करामा खाली आगे वेले में काम चाहिए ऐसा क्यों करना है इतनी आया हमने हेला नहीं आता ये तो रख दे मैंने 6 मिनट काम नहीं करना है ए सारे बनाए कैसे मतलब ये बना रही है 6 घंटे हटाने को ताकि पूछ पूछ कोई नहीं हम बॉडी का ये काम बोल नहीं तंद साजी तंद क्लास यूनिट तो सोपना दे अच्छा जा तेरे जान दे मार सुनना पर मैं लगे फिर लास्ट क्लास लगदा मशीन वजन ना ले लेना तो रोज का आना नहीं तेरी मशीन में भरे जे चीज़ पूरी लेकिन मैं ए जे काम में नाग नहीं करने वाला मैं हर जगह काम एना आखो ना मशीन तो लाख लाख पे मत दी एना आखो ना तो धर थोड़ा माने नाग गंदा बा में जितना पूछ ना हर सब टाइम आवे एना जिस टाइम आसो ना ए पता क्या आसो ओसी ऑपरेटरी कर दे या तो फ्लाड कर देते यार चूहा बटी है तो हां वही गल है हां ओ टाइम ऑपरेटरी ओ टाइम ऑपरेटरी केड़ी होनी है और की लेने बाद ओ टाइम ऑपरेटर की होनी मिट्टी ने काम होने हैं सारे मिट्टी ने काम होने हैं मिट्टी ने मशीन करी ना ओ तभी घाट है तो मिट्टी ने काम होने हैं सारे लीवर वाले ऑपरेटर होने हैं ये चीज कोई समझ नहीं है ये तो नहीं है ड्रॉप ला ठीक है उधर में सारे क्रैक पे वाले इतने बढ़िया मार दे साडी भी बेटी ना करो ना यार तेरी तो नहीं की थी ऐसे ताजी बात लाके रहने मसला है लेकिन मैं अपने नाक भी ताजी मार रहा हूं बस चलो ना चल चल को ऊपर जाना बस तो पहले डॉक्टर साहब हो गए ना यार कोटे डीजल किसी को गंदा होते पे होना इंजन को मार के ले आओ पैसा नहीं वो डब्बे में रख के लगा वो इंजन तो ले नवीन वाली दुकान से होना हां नवीन दुकान को नवीन आई तो दुकान में बंद है पानी बोल कितना लड़का साहब ने भेजा ओए गंदा डीजल है रे डीजल कितना ना काट देना मशीन में जो मैं तो वो तेरी मौत पे नहीं है और भाई काम कर अरे आप भी आती है ठीक है एक पे मोटी पावर लागत की देख अंदर आने पागल लात वाला अभी कौन सोचे कि मार दे ये रंग निकल के थे बना
जल्दी निकाल ठीक है बता बेटा और की गिरी कपड़े का लाला की ब्रेक का लाला सही कर दो इसका ब्रेक का रंग करना पूरी हो ना थोड़ी ओके वर्सी आराम डाल लिया इनमें कलर बहुत सारी मोटी थी सिर बजा इस साइड में पेज का तो फटी दबा के रखा ना फटी दबा एक मिनट ध्यान दे नहीं ला दे सब का प्लेट ला ये ये बाने कौन तो मोटी है आप तो देखो ये बाने बस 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 चलो इधर चलना